दोस्तों यह लड़का एक वीडियो देखता है जिसमें कि फेंटा के अंदर फेविकोल मिलाने पर वह एक स्लाइम में बदल जाता है। तो गाइस इस लड़के को भी आप लोगों की तरह इस वीडियो पे यकीन नहीं होता है। तो यह लड़का यह वीडियो रियल या फेक इसे चेक करने के लिए एक फेंटा की बोतल लेता है और उसके अंदर फेविकोल को डाल देता है। तो क्या लड़के का भी फेंटा स्लाइम में बदलेगा, उसे देखने से पहले हैंडसम सा बॉय हो तो वीडियो को लाइक करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। यदि क्यूट सी गर्ल हो तो अपना प्यारा नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करो। तो गाइस यार कुछ देर बाद इस लड़के का भी फेंटा स्लाइम में बदल जाता है, मतलब अमेजिंग यार।